पार्सल आवर। सो अभी मैं तुम्हें एक कहानी सुनाने वाला हूँ, बट इफ यू आर नॉट इंटरेस्टेड इन माई स्टोरी एंड यू वॉन्ट टू वॉच द रिव्यू देन हियर इज द टाइम स्टैम्प, गो एड एंड स्किप टू दैट पार्ट। बट इफ यू आर इंटरेस्टेड इन माई स्टोरी देन स्टिक विथ मी। सो हेलो वेलकम गाइस, कैसे हो तुम सब यार? उम्मीद है कि सब बढ़िया हो गए एंड वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। सो मेरे यहाँ फर्स्ट टाइम पीसी अराउंड 9 साल पहले तो 13 या 14 में आया था एंड तब का वो दिन था एंड आज का ये दिन है। माई मम ऑलवेज प्रे दैट दैट डे शुड नेवर हैव कम, बट हियर आई एम क्रिएटिंग कंटेंट ऑन यूट्यूब। बट जोक असाइड, इन 9 सालों में बहुत कुछ बदला। मैं तो बदला ही, बट मेरे साथ मेरा सेटअप, पूरा पीसी, मॉनिटर, माउस, इवन माउस पैड तक बदल गया। बट वन थिंग दैट हैज नेवर बीन चेंज्ड अंटिल दिस डे, द कीबोर्ड। या इन 9 सालों में मुझे कभी नहीं लगा कि मुझे कीबोर्ड बदलने की भी ज़रूरत है, बिकॉज बिलोंगिंग टू अ मिडिल क्लास फैमिली, जब तक चल रहा है तब तक चलाओ। Until 3 months ago, when suddenly one of my 2 keys from keyboard stopped working, and because technician तो हम बचपन से हैं, I tried to fix it. As you can see, I failed brutally. Then I realized कि finally it is now time to buy a new keyboard. Then I searched on Google. A lot. A lot means a lot. For the past 3 months, I really deep down into keyboard universe, where I got to know that there is a different types of keyboard. Mainly 3 होते हैं, मेम्ब्रेन, मैकेनिकल एंड इन दोनों का हाइब्रिड सेमी मैकेनिकल। मतलब आई डोंट नो कि तुम लोग सेमी मैकेनिकल कीबोर्ड लोगे ही क्यों? मतलब कारण क्या है भाई? अगर किसी के पास पैसे नहीं है तो वो मेम्ब्रेन खरीद लेगा, अगर हैं तो मैकेनिकल। देयर इज नो मार्केट बिटवीन देम, ओके। सेमी मैकेनिकल कीबोर्ड का बॉडी मैकेनिकल की तरह स्टडी होता है, बट स्विचेस मेम्ब्रेन की तरह रबिश होते हैं। इट्स लाइक अरेंज मैरिज, सब कुछ मिला, दहेज, इज्जत, बट लड़की नहीं मिली। You know what I mean. So between membrane and mechanical keyboard, I thought अगर लेना ही है तो क्यों ना एक ही बार लिया जाए। Again middle class mentality, then I went on Amazon and tried to find some mechanical keyboards, where I find these shitty keyboards from Cosmic Byte, Red Dragon and Red Gear, which I don't recommend buying from। मतलब ना इनके पास एक ढंग का कीबोर्ड है, ना ही एक लॉन्ग टर्म रिव्यू है। जितने भी रिव्यू मैंने देखे या तो इनके स्विचेस खराब हो गए और सम अदर काइंड ऑफ प्रॉब्लम। एंड इनके कीबोर्ड में तुम्हें वैरायटी के नाम में केवल ब्लू स्विचेस देखने को मिलेंगे। रेड दिख भी गया तो वो ऑटो में स्विचेस। मतलब एक चार्ट होता है कि कौन सा स्विच ब्रांड कितना अच्छा है इन टर्म्स ऑफ बिल्ड क्वालिटी, फील एंड एवरीथिंग। उसमें ऑटो में लास्ट में आता है। मतलब Amazon डॉटिंग को सीखो यार Amazon.com से, उसमें वैरायटी मिलती है लिटरली। बट इन द एंड मुझे Amazon कुछ खरीदने लायक नहीं मिला, इसलिए मैंने अदर साइड ढूंढना शुरू किया। जहाँ अली एक्सप्रेस में बहुत ज़्यादा वैरायटी है, वहीं मुझे अली एक्सप्रेस में उतना ही ट्रस्ट है जितना चाइना को पाकिस्तान के ऊपर। ओके, कंट्रोवर्शियल जोक, मूव ऑन करते हैं। इट्स जस्ट अ जोक, डोंट टेक इट सीरियसली, ठीक है? इसलिए मैंने और ढूंढा एंड आई फाइनली केम अक्रॉस 2 वेबसाइट। पहला है Keyground.in। अब सच कहूँ तो इनिशियली मेरा प्लान Keyground K2 V2 लेने का ही था, बट वो जिस प्राइस पॉइंट के अंदर आता है, आई वेंट ऑन Mackeys.in वेयर आई फाउंड दिस ब्यूटी। सो दिस इज द बॉक्स। इसके ऊपर भी मैकीज की पैकेजिंग थी जो मैंने पहले निकाल दी है। ओवरऑल पैकेजिंग वाज गुड एंड हियर कम्स द एक्चुअल कीबोर्ड। कीबोर्ड को अगर सेट करें तो हमें बॉक्स के अंदर कुछ एक्स्ट्रा एक्सेसरी देखने को मिलती है। एक टाइप सी केबल, की कैप और की स्विच पुलर, कुछ एक्स्ट्रा स्विचेस और एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल। नाउ द फर्स्ट रिएक्शन ऑफ माइंड टुवर्ड्स दिस कीबोर्ड वाज इतना छोटा, दैट्स व्हाट शी सेड। बट सीरियसली फर्स्ट टाइम मुझे बहुत छोटा लगा था, मे बी बिकॉज एक फुल साइज कीबोर्ड से स्विच करने के कारण ऐसा हुआ होगा। बट धीरे धीरे आई गॉट यूज्ड टू इट एंड द बिल्ड क्वालिटी ऑफ दिस कीबोर्ड इज वेरी सॉलिड। ये मेरे मेम्ब्रेन कीबोर्ड से 5 गुना हैवी है, या 5 टाइम्स। एंड द डिजाइन ऑफ द कीबोर्ड फील वेरी कंफर्टेबल। टू बी ऑनेस्ट, जब मैंने देखा कि कीबोर्ड के साथ कोई एडिशनल की लिफ्टर नहीं आता, आई गॉट लिटिल वरीड दैट इट वुड बी वेरी फ्लैट। बट जो इसका एर्गोनॉमिक डिजाइन है वो आपको ये फील होने ही नहीं देता। और अगर अभी तक तुमने गौर नहीं किया, सो आई ऑर्डर व्हाइट कीबोर्ड। इट इज अवेलेबल इन ब्लैक, बट आई थॉट आई ऑलरेडी चूज द ब्लैक वन, so why not try white this time? And it's really look magnificent. Now the keycaps which used in this keyboard is double shot ABS, which is not the best. PPT keycaps are better than ABS, but see for yourself. जिस प्राइस पॉइंट में ये आ रहा है, it is more than its worth. तुम इन्हें चाहो तो फ्यूचर में चेंज कर सकते हो, but I don't think कि मैं इतनी जल्दी चेंज करने वाला हूँ, because feel wise these are very good.
So the RK68 comes with RK switches which does not have an official lifespan. Because this RK68 is little different from its original self, it comes with Gateron switches. More specific, Gateron Blue, Gateron Brown, Gateron Red. इन तीनों में डिफरेंस बताना हो तो Blue comes under the criteria of clicky switches. It means it has the tactile bump as well as the clicky sound. On the other hand, Red switches comes under the criteria of linear switches which does not have the tactile bump as well as the clicky sound. And the third, brown switches, which falls under the criteria of tactile switches, which means it does have the tactile bump but it does not have the clicky sound, which is perfect for me. Gateron switches are replicate of Cherry MX switches as all other switches are, but बोलते हैं ना, कॉपी करना भी एक आर्ट है. I guess Gateron really mastered the art because some people really prefer Gateron over Cherry MX, and why not? It sound good, it feel good, and it's fucking cheap as well. एंड ये कीबोर्ड हॉट स्वैपेबल भी हैं. इट मीन्स इन फ्यूचर अगर तुम अपने करंट स्विच जो भी तुम्हारे पास उस समय रहेगा उससे बोर हो जाते हो, यू कैन चेंज देम एज वेल. इफ आई वांट कि मेरे कीबोर्ड में WASD रेड हो एंड एरो कीज ब्लू और बाकी स्विचेस ब्राउन, आई कैन डू दैट, विच गिव यू मच मोर कमांड ऑन पर्सनलाइजिंग योर कीबोर्ड. And the stabilizers on this keyboard are not bad, not good either, at least मेरे लिए, because जिस तरह का stabilizer मेरे old keyboard में था, oh boy, let's do not get into that. Now याद है मैंने कहा था कि ये ओरिजिनल RK68 से थोड़ा सा डिफरेंट है. The original RK68 comes with wired as well as Bluetooth connectivity, where this comes with only wired connectivity, which is not really a deal breaker for me. I don't know about you, but I really do not have a problem having wire on my keyboard because वो पूरे टाइम एक ही जगह होता है, unlike mouse. But having a Type-C cable on your table is really beneficial. You don't have to go all around the back of your PC to plug your fucking phone. That used to annoy me a lot. Now let's talk about the RGB in this keyboard. Honestly, I don't care about the RGB. If this keyboard was available in non-RGB, I had gone for that instead. But since we are talking about the RGB, it is a perky RGB keyboard and have 19 effects. Plus you can control brightness and speed of the RGB by using function plus arrow keys. It does have a software support, but वो तुम्हें इनके ऑफिशियल साइट में देखने को नहीं मिलेगा. इसके लिए तुम्हें थोड़ा सा जुगाड़ लगाना पड़ेगा. But if you are going to buy this exact same model, then I have linked that software in description of this video. And here is a sound test of this keyboard when I normally type. Okay, so this is it. ये था मेरा रिव्यू टुवर्ड्स दिस कीबोर्ड, द रॉयल क्लच RK68. और अगर दूसरे शब्दों में कहा जाए तो माई एक्सपीरियंस फ्रॉम दिस कीबोर्ड. सच कहूँ तो मैं बहुत ज़्यादा नर्वस था इस वीडियो को बनाने के लिए, बिकॉज भाई मैं पहली बार किसी प्रोडक्ट का रिव्यू कर रहा हूँ. सो मेरे दिमाग में बहुत ज़्यादा प्रेशर था, बिकॉज मैं एक ऐसी वीडियो बनाना चाहता था जो कि इन्फॉर्मेटिव हो. आई गेस आई डन अ प्रीटी गुड जॉब, यू नो. आई गेस मैं सोचता तो ऐसे ही हूँ. बट या रही बात कीबोर्ड की, तो अभी मुझे 1 महीना हो गया इस कीबोर्ड को यूज़ करते हुए. एंड सच कहूँ तो इसने अभी मुझे किसी भी तरह की दिक्कत नहीं दिया है. अभी ये मस्त मक्खन तरीके से वर्क कर रहा है. मैं सोच रहा हूँ कि हर 12 महीने में मैं इसका जो फीडबैक है तो मैं कमेंट बॉक्स में देता रहूँ. सो यू कैन गो एंड चेक दैट आउट. सो अगर तो ये वीडियो तुम्हें पसंद आई हो, पसंद क्या, अगर ये वीडियो तुम्हें इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक मार देना, और ऐसे ही वायात वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर देना. शेयर तो कोई करता नहीं यार, बट बोलने में क्या आता है, इसलिए शेयर भी कर देना. एंड तब तक के लिए गुड बाय, एंड मैं मिलता हूँ तुम्हें नेक्स्ट वीडियो में.